तो क्वेश्चन कह रहा है विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए पाइप बिल्डिंग प्रोसेस। तो पहला है अपहिल बिल्डिंग, डाउनहिल बिल्डिंग, बोथ अपहिल एंड डाउनहिल बिल्डिंग, और नॉन ऑफ दिस। तो जो पाइप बिल्डिंग होती है वो कितने प्रकार से बिल्डिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो अपनी जो पाइप बिल्डिंग होती है उसको दोनों प्रकार से कर सकते हैं, अपहिल में भी और डाउनहिल में भी। तो अपहिल में नीचे से ऊपर की ओर होगी, डाउनहिल में ऊपर से नीचे की ओर होगी, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो थर्ड होगा, दोनों अपहिल और डाउनहिल, ठीक है।